ओम तत्सत। आज घुटना के एक्सरसाइज बता रहे हैं। बहुत ही कारगर एक्सरसाइज है। अगर आदमी रोज 10-10 बार ही केवल करे तो पूरे जीवन में घुटना की तकलीफ कभी नहीं होगी। अगर दर्द ज़्यादा है 2-4 दिन गर्म पानी से सेक लेने के बाद एक्सरसाइज करते रहने से आराम रहेगा। जिसको दर्द है उसको भी, ज़्यादा दर्द है उस समय नहीं करना है। करना क्या है, इसमें एक चादर या तौलिया ले लेना है, उसको मोड़ के रोल बना लेना है ऐसे। इससे थोड़ा मोटा भी चलेगा, ठीक है। पैर दोनों फैला के घुटना के नीचे रखना है, एकदम घुटना के नीचे। पंजा के अपने तरफ खींचना है, पैर की ताकत से दबा के 10 सेकंड तक रोकना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। फिर ढीला कर लेना है, फिर दबाना है। पंजा को खींचते हुए अपनी तरफ 10 सेकंड तक दबा के रखना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। इस पैर में भी करना है, जैसे इस पैर में किए उसी तरह इस पैर में भी करना है। ये हुआ एक एक्सरसाइज। फिर यही रोल को एड़ी के पास रखना है, एड़ी से थोड़ा सा ऊपर। इसे पंजा अपने तरफ खींच के 10 सेकंड तक दबा के, जितना ताकत है नीचे की तरफ दबा के 10 सेकंड तक रोक के रखना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। फिर छोड़ देना है, ढीला कर लेना है। फिर वैसे ही पंजा अपने तरफ खींचना है, नीचे की तरफ दबाना है 10 सेकंड तक। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। 10 सेकंड के बाद छोड़ देना है। ये होगा 2 एक्सरसाइज, दोनों पैर में सेम करना है। फिर इसको लेके घुटना के बीच में, दोनों पैर के बीच में, घुटना के बीच में डालना है। दोनों तरफ से इसको चापना है, दबाना है। दबा के 10 सेकंड तक रोक के रखना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। फिर छोड़ना है, फिर दबाना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। छोड़ना है। ये भी 10 बार करना है, कभी भी कर सकते हैं, इसके लिए कोई टाइम का बंधन नहीं है। फिर और भी 1-2 एक्सरसाइज है, बिना ऐसे भी कर सकते हैं। देखिए, पंजा को घुमाना है, गोल गोल घुमाना है, दोनों तरफ से घुमा सकते हैं धीरे धीरे। वह एक, फिर इसको उल्टा उल्टा भी घुमाना है। दोनों तरफ से हो गया। एक साथ भी इसको चाहे तो कर सकते हैं। सब बहुत कारगर एक्सरसाइज, अगर आदमी रोज करे कभी घुटना की प्रॉब्लम नहीं होगा। फिर उल्टा भी एक साथ कर सकते हैं। एक है एक्सरसाइज, पूरा पंजा को अपने तरफ खींचना है, अपने तरफ खींच के 10 सेकंड तक रोक के रखना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। फिर 10 सेकंड के बाद धीरे धीरे पूरा सीधा करना है, सीधा करके 10 सेकंड तक रोक के रखना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। ऐसे करना है 10 बार। स्टार्टिंग में 10 बार कर सकते हैं, बाद में इसको बढ़ा सकते हैं। ये 5 एक्सरसाइज घुटना के लिए रामबाण है। अगर आदमी 10 मिनट रोज समय निकाल के कर ले, कभी घुटना की तकलीफ कोई भी नहीं करेगा। ये मेरा यकीन है पूरा। बस आज इतना ही। अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।